या अली मदद। अलवाइज अबू अली, वाइज नंबर 99। मेरा भाई कर जोड़ी रही है, गत माहे आवी ने मेरा भाई कर जोड़ी रही है, गुरना वचन अपना इमाम पे सलवात पढ़ो दिन दारो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद अल्वार। कल मैंने जो आपके सामने आवाज की, आज उसका यह दूसरा पार्ट है। जुमा है और मोमिनो, आपको मालूम है कि तालिका मुबारक भी आया, इसलिए आज की आवाज कल से बहुत शॉर्ट होगी। इंशाल्लाह आप भी कल, मैं बाकी के सब्जेक्ट्स पूरे करूंगा। मैंने गई कल आपके सामने अर्ज की कि अपना मजहब जो है वो प्योर इस्लाम है। अपने मजहब की जितनी भी रीत रस्म है वो इस्लाम में से निकली है, और ऐसी कोई चीज नहीं कि हमारे मजहब में कोई हिंदुओं में से चीज आई हो। कल मैंने आपको नमाज, अजान, घटपाठ, सुकरेत, इसकी बाबत में कहा। मैंने आपको कल छांटे की बात भी सुनाई जो कि अधूरी सुनाई। कल मैंने आपको यह भी अर्ज की कि नबी साहब खास सिलेक्टेड आदमियों को एक रूम के अंदर बंद करके नियाज पिलाया करते थे, सुकरीत अपने हाथ से खिलाते थे। और मैंने आपको कल कहा कि हमारे मजहब के अंदर ये जो मंडलियां हैं, जैसे कि 5-12 साल लाइफ की मजलिस है और दूसरी मंडलियां हैं, इसके अलावा हमारी मजलिसें हैं जैसे कि नौमी रात के अलावा चांद रात की मजलिस होती है। हमारे यहाँ मौला का रोजा होता है। ये सब चीजें या और कोई भी हमारे मजहब की बात हिंदुओं में से नहीं आई, ये पीरों ने हिंदुस्तान के अंदर हिंदी तरीके से, इंडियन स्टाइल से हमको जरूर सिखाई, मगर कोई भी चीज ऐसी नहीं कि जो इस्लाम में न हो। कल मैंने आपको अर्ज की कि नबी साहब नियाज बनाते थे और नियाज पिलाते थे, सिरे की जगह सुकरीत खजूर को उसके अंदर के स्टोन्स निकाल के हाथ से मसल के मिक्स करके ये सुकरीत होती थी। गुरबी सदरदीन ने हिंदुस्तान के अंदर खजूर न मिली, उसका सब्स्टिट्यूट हमको सीरा बनाया, इसलिए कि इंडियन लोगों को सीरा, लापसी ऐसी चीजें पसंद भी हैं। अगर कोई चीज न मिले सीरा, मानो कि किसी वजह से जंगल में या और जगह हम जुमा आ गया, हमने आज पी लेते हैं, सुकरीत नहीं होती, तो उसकी जगह थोड़ी शक्कर ले लो, खांड है या खड़ी सा करके टुकड़े रख सकते हैं, और कोई चीज नहीं। सुकरीत में 5 चीजों से सुकरीत बनती है।
اگر ہم اس میں نیاز نہ ڈالیں تو وہ سیرا ہے، کھیر، کھانڈ، گرت اور بھوجن۔ کھیر جو ہے وہ دودھ کو کہتے ہیں۔ میں بہت سی جگہوں کے اوپر مارک کرتا رہا ہوں اور بنا تو کہتا بھی رہا ہوں کہ بہت سی بائیاں سپریت کا سیرا بناتے وقت اس میں بادام ڈالتی ہیں، پستہ، الائچی، کھسکھس یا کبھی کبھی کرنٹس ڈال دیتے ہیں۔ وہ نہیں ہونا چاہیے، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ پیر نے جس طرح بتایا ہے اس طرح سے چلو، گرنا وچن اپنا سر پر لیں گے۔ امام نے جو دوروانی دی پیروں کی معرفت سے وہ ہمارا مذہب ہے، اس میں پھر ہم کو اپنی مرضی سے ہیر پھیر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو چیزیں بھی ہیں ہمارے مذہب میں اس کی کوئی سگنیفیکینس ہے۔ کھیر کہتے ہیں دودھ کو۔ جب سکریت کا سیرا بناؤ تو پانی کی چاشنی بناتے وقت تھوڑا دودھ ضرور ڈالو، دودھ ہونا چاہیے سکریت کے سیرے میں۔ کھانڈ تو ہم ڈالتے ہی ہیں، گھی بھی ہوتا ہے اور گھی اچھا ہونا چاہیے۔ بھوجن یعنی آٹا، جس کو ہم روا کہتے ہیں، سوجی کہتے ہیں۔ سیرا تیار ہوا تو پھر جماعت خانے کے اندر دعا پڑھتے وقت گھٹ پاٹ کی دعا پہ بیٹھا ہوا جو بھی بھائی بہن ہے وہ اس میں نیاس ڈالتے ہیں سیرے میں، وہ سکریت بنتی ہے۔ سکریت سنسکرت زبان کا شبد ہے، اس کا مطلب ہے ہاتھ سے کیا ہوا اچھا کام، سکریت، گڈ ایکشن۔ اب گڈ ایکشن کس طرح سے ہے؟ ہم جماعت خانے میں آتے ہیں، نارمل ہمارا سسٹم کیا ہے کہ ہم پانچ منٹ پہلے جماعت خانے میں آتا تھے اور آنا چاہیے۔ پانچ منٹ، دس منٹ مومنوں دعا پڑھنے سے پہلے آؤ، یہاں آؤ اور جیسے ہی جماعت میں داخل ہو پکار کرو ہائے زندہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ جبھی بھی مسجد میں آتے تھے تو وہاں پکار کرتے تھے سلام علی اہل بیت، سلام ہو میری اہل بیت پہ۔ یہ جو اہل بیت کے اوپر سلامتی ہے وہ نبی صاحب پکارتے تھے۔ ہم کو پیروں نے یہ طریقہ سکھایا کہ جیسے ہی تم آؤ تو قرآن شریف کے اندر اللہ کی ناموں میں سے دو عظیم نام ہیں، ایک ہے حی، حی کہتے ہیں حیات کو، اور دوسرا ہے قیوم، قیوم کہتے ہیں ہر وقت موجود رہے۔ ہم اپنی دعا کے اندر یہ دو لفظ پڑھتے ہیں، تیسرے پارٹ کے اندر لا الہ الا اللہ ھو الحی القیوم، وہ اللہ جو حیات ہے، جیتا ہے اور ہمیشہ قائم اور حاضر ہے۔ یہ جو قرآن شریف کے لفظ بہت امپورٹنٹ ہیں۔ ہم جب اندر آتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہے زندہ، ہائی شبد کا ترجمہ ہے، ٹرانسلیشن ہے۔ اور جو آدمی بیٹھے ہوتے ہیں یا دروازے پہ جو جماعت بھائی کھڑا ہے ڈیوٹی کے اوپر، وہ جواب دیتا رہتا ہے سب کو، قائم پایا، قائم پایا۔ تمام لوگ جو اندر آئیں وہ ایسی پکار کریں، بہت زور سے پکار کرنے کی ضرورت نہیں، من میں بھی کہہ سکتے ہو لیکن تھوڑا سا آہستہ سے ساؤنڈ کے ساتھ بولنا چاہیے، ہے زندہ، قائم پایا۔ پیروں نے فرمایا ایک ہاتھی اگر تم خرید کے مولا کو بھیٹ پیش کرو، مہمانی کرو یا امام کے رستے میں اس کی خیرات کرو، دان پنیہ کرو، تو اس کا جو ثواب ہوتا ہے زندہ کہنے والے کو اتنا ثواب ہوتا ہے، اور قائم پایا کہنے والے کو گھوڑا ہم نے دان پن میں دے دیا، اتنا بڑا ثواب ہے۔ ہندوستان کے اندر ہاتھی بہت قیمتی چیز ہے، صرف راجے مہاراجے رکھ سکتے تھے، اور گھوڑا بھی آرڈینری آدمی کا کام نہیں تھا۔ تو اتنا بڑا ثواب ہم کو یہ دو لفظوں میں ملتا ہے۔ رسول اکرم نے فرمایا کہ جو آدمی صلوات پڑھتا ہے
उसको इतना सवाब मिलता है कि फरिश्ते बड़ी मुश्किल से कुछ अब कर सकते हैं। जब वो आदमी दूसरी दफा सलवात पढ़ता है तो फरिश्तों को बहुत तकलीफ होती है उसके सवाब को गिनने के लिए, मगर जब वो तीसरी सलवात पढ़ता है तो फरिश्ते मजबूर हो जाते हैं, हेल्पलेस हो जाते हैं, उसका सवाब नहीं गिन सकते। मुझे कल याद था मगर फिर कोई लिंक न मिली, ये एक चीज समझाने के लिए कि जब भी पीरों या इमामों का, नबियों का नाम आता है तो आपको पता है हम इस तरह करते हैं, उसका तरीका है। हम ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा करने का मतलब है कई लोग जुदे जुदे तरीकों से करते हैं, कोई दो तीन दफा ऐसा करता है, कोई इधर हाथ लगा के तीन उसके स्टेप्स बना देता है। असल चीज क्या है कि जब हम इमाम के पास जाते हैं हम सजदा करते हैं, सलाम करते हैं, तो सिर नीचे होता है, तो हमारा हाथ सबसे पहले इधर जाना चाहिए, यानी हमारी जो पेशानी फोरहेड है वहां हमारा जाना चाहिए। और फिर हम किस करते हैं, तो किस करते वक्त हम अपने होंठों के ऊपर नाम लाते हैं। तो जब भी इमामों पीरों का नाम आता है तो इस तरह से हम एक इशारा करते हैं कि हम हजर इमाम को सलाम कर रहे हैं और फिर उसके पांव को चूमते हैं। चूमना जो है वो मोहब्बत जाहिर करता है और सजदा करना रिस्पेक्ट जाहिर करता है। तो हम अपने मौला की रिस्पेक्ट और मान करते हैं और मोहब्बत करते हैं, उसकी ये सिंबॉलिक फॉर्म है। आप कभी मुसलमानों के अंदर जाओ तो जब इन नबी का नाम आता है तो वो ऐसा दो हाथ अपनी आंखों पे रख के फिर चूमते हैं और आवाज करते हैं, चूमने की आवाज करते हैं। मतलब ये कि हम रसूल करीम उसके पांव को आंखों से लगाते हैं या उसके पांव की जो धूल है आंखों से लगाते हैं और फिर उसको हम किस करते हैं। ये इस्लाम का तरीका है, हिंदुओं में से ये चीज नहीं आई और हिंदुओं में ये चीज है भी नहीं। आम जो मुसलमान है वो बड़े इग्नोरेंट है इस्लाम के अंदर, इस्लाम की वो रीतें जो रसूलुल्लाह के जमाने में थी मुसलमान भूल गए। हम इस्माइलियों में है, अलबत्ता कहीं कहीं मुसलमानों के अंदर ये तरीका है। तो जब सलवात पढ़ी जाए, कोई आदमी कहता है सलवात पढ़ो, मिशनरी कहते हैं सलवात पढ़ो, तो महज सलवात पढ़ने के ऊपर हमारा हाथ ऊपर नहीं जाना चाहिए। सलवात कहते वक्त हम ऐसा नहीं करते, ऐसा उस वक्त करते हैं कि जब हजर इमाम का नाम आ ले। महज सलवात के लिए ऐसा नहीं करना चाहिए, हमारी आदत हो चुकी है। लेकिन हमको पता भी नहीं था कि ये क्या चीज है, हम इस्माइली क्यों करते हैं। जैसे कि अभी तालिका मुबारक आया तो तालिका मुबारक के अंदर अगर मैं ऐसा बोलूं हजरत मौलाना धनी सलामत दातार शाह करीम सलवातुल्लाह अलैह, तो शाह करीम का नाम आया ना, उस वक्त हमें ऐसा करना चाहिए। लेकिन अगर महज ऐसा हो अल्लाह मेरे सलवात पढ़ो तो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदन वाले मोहम्मद बस, तो हमको हाथ ऊपर उठाने की जरूरत नहीं। ये तो जब पीर सदरदीन का, पीर शम्स का, इमाम का, किसी नबी का नाम आता है तो उस वक्त हम ये उनको सलाम करते हैं रिस्पेक्ट में और चुमन करते हैं मोहब्बत में। दुआ के अंदर मैंने कल आपको बताया नहीं क्योंकि कल टाइम खत्म हो रहा था, जो कि मुखी साहब ने मेहरबानी की मुझको कुछ कहा नहीं और मैं एक घंटा खींच गया, कि जब हम दुआ पढ़ते हैं तो दुआ के बाद पार्ट्स ऐसे हैं कि हमें हाथ उठाने चाहिए। मिसाल के तौर पे पहले पार्ट में हम हाथ नहीं उठाते, मगर दूसरे पार्ट में जिस वक्त हम कहते हैं अल्लाहुम्मा ओ गॉड, तो हमारे हाथ ऊंचे होने चाहिए। अल्लाहुम्मा अंता सलाम वमिन का सलाम, तो हाथ अल्लाह मेरे दुआ में हाथ ऊंचे करो जब तक के ईमान का नाम आवे। तीसरे पार्ट के अंदर हम हाथ ऊंचे नहीं करते, लेकिन चौथे और पांचवें पार्ट में हाथ ऊंचे होते हैं। चौथे पार्ट में अल्लाहुम्मा अग़फिर लना ज़ुनूबना, पांचवें पार्ट में रब्बना अग़फिर लना ज़ुनूबना तस्बीह की इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर तक
फिर हाथ नीचे करके तस्बीह निकालो। वापस जिस वक्त दुआ पढ़ाने वाला बोलता है या इमाम जमान, तो उस वक्त हाथ वापस हमारे उठने चाहिए। जिस वक्त दुआ खत्म हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो हम ऐसा करके शाहजोदीदार लेते हैं। इस तरह से हम क्यों करते हैं, यानी पहले अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के ऊपर शाहजोदीदार ले लेते हैं, या फिर सजदा करते वक्त इस तरह करके हम फिर करते हैं। मैं एक जगह युगांडा के अंदर घूमता था, रिलीजियस क्लास की इंस्पेक्शन की, ग्रोनअप बच्चे थे 15-16 साल के, तो उनको मैंने कहा, मैंने बोला हम जमात खानी के अंदर ऐसा क्यों करते हैं, तो एक बोलता है कि इधर क्रिश्चियन राज है ब्रिटिश का, तो हम ये क्रिश्चियन साइन करते हैं। क्रिश्चियन लोग ऐसा करते हैं ना, वो क्रॉस बनाते हैं। लेकिन आप ख्याल करो कि हम ऐसी लंबी लाइन नहीं लगाते नीचे तक, हम तो सिर्फ राइट और लेफ्ट पे करके मुंह पे हाथ फिराते हैं और शाहजोदीदार करते हैं। हमारी जो अभी की दुआ है उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, शाहजोदीदार शाहजोदीदार। कुरान शरीफ में लिखा है, हमारे इमामों के फरमानों में भी है, और हमारा ईमान है इस चीज के ऊपर कि जिस वक्त बच्चा पैदा होता है अल्लाह ताला दो फरिश्ते उसके लिए मुकरर करता है, दो गार्डियंस बॉडीगार्ड्स। अरबिक जबान के अंदर कुरान में अल्लाह ने उनको गार्डियन एंजल्स कहा है, वो तुमको गार्ड करते हैं। इनका नाम है करामन कातिबीन, राइट और लेफ्ट के ऊपर दो गार्डियन फरिश्ते हैं हर बशर के ऊपर, चाहे वो नास्तिक होवे तो भी। ये दोनों हमारी नेकी और बदी लिखते हैं। राइट साइड वाला नेकियां लिखता है, जितने भी वर्चूज और गुड डीड्स हैं उसके रिकॉर्ड में आते हैं, लेकिन आजकल उसके पाने बहुत खाली रहते हैं। सिर्फ लेफ्ट साइड का जो बदियां बुराइयां लिखता है उसके पास तो किताबें भर जाती हैं, मगर ये राइट और लेफ्ट जो है ये नेकी बदी लिखते हैं। जब इंसान मर जाता है तो हमको हमारे पीरों ने अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हदीसों में गिनानों में फरमानों में हमको बताया गया कि दो फरिश्ते और आएंगे, इन दोनों का रिकॉर्ड लेके वो हमसे सवाल करेंगे और हमारा जो कुछ भी अकाउंट है उसको वो पढ़ेंगे। वी विल बी अकाउंटेड फॉर। उन फरिश्तों का नाम है मुनकिरुन नकीर। तो ये राइट और लेफ्ट में जो दो फरिश्ते हैं, हम इनको शाहजोदीदार के वक्त इनकी विटनेस रखते हैं, इनकी विटनेस रखते हैं। मुसलमान जब नमाज पूरी कर लेते हैं तो सबके सब राइट साइड के ऊपर अस्सलामु अलैका, इस तरफ बैठे हुए जितने भी हैं सबको सलाम, और फिर लेफ्ट साइड के अंदर वो सलाम फेरते हैं, और बाद में अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबीयु, ऐ नबी या रसूलुल्लाह तुम्हारे ऊपर भी सलाम, और दोनों हाथ अपने मुंह पे फिरा दो। इसमें स्लाइट फर्क हमको ये किया गया कि हम शाहजोदीदार लेते हैं कि तुमको हजर इमाम का दीदार हो। हम इस्माइली हैं, शरीयत से अबव हैं, ऊपर हैं, हम शरीयत को छोड़ नहीं देते, मगर शरीयत की बहुत सी चीजें हम नहीं रिजिड तरीके से पालते। हम लोग तरीकती हैं, जो हम सूफी मजहब के साथ मिलते जुलते हैं, तो इसके लिए हमको पीरों ने इस तरह सिखाया कि जिस वक्त तुम राइट और लेफ्ट के ऊपर शहादत दे दो, विटनेस कर लो, अपने मुंह के ऊपर इस चीज का हाथ फेरो, यानी तुम खुद के ऊपर भी सलामती कर रहे हो और अपने आप को विटनेस तरीके पर्सनल कॉन्शियस के हिसाब से, जिसको हम ऑटो सजेशन कहते हैं, वो डिक्लेरेशन ईमान का होता है, मुंह पे हाथ फिरा के शाहजोदीदार शाहजोदीदार करके हम सजदा करते हैं।
جب سجدہ پورا ہو جاتا ہے تو کہ سب دعا دیتے ہیں تو تین دفعہ ہم اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ و اشہد ان امیر المومنین علی اللہ، تینوں دفعہ ہم زمین کے اوپر ہاتھ رکھ کے اپنے فیس پہ پھیرتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں ہاتھ یا کبھی کبھی صرف رائٹ ہینڈ زمین کے اوپر جدھر سجدہ کرتے تھے ادھر کی دھول اٹھا کے نبی صاحب اپنے منہ پہ ملتے تھے کہ یا مولا میں تیرے دربار میں ایک عاجز ہمبل بندہ ہوں تیرا. تو یہ ہماری دعا کی چیزوں کی سمجھ ہے. ہے جی گت ماہ جب آو، ہم کو کس طرح پیروں نے سکھایا کہ جب تم جماعت میں گت میں آؤ تب ہے زندہ بلاو، ہے زندہ بولو، پھل امرا پوری پاو، شاہ پیر کا دیدار تم چیت من میرا، ہے زندہ پکارو تم کو امرا پوری کا یعنی جنت کا پھل ملے گا. جنت کا پھل کیا ہے؟ فروٹ آف پیراڈائز کیا ہے؟ سکھ، کنٹینٹمنٹ آف ہارٹ، یہ پھل ہے امرا پوری کا. تم جب جماعت خانے کے اندر آؤ گے ہے زندہ پکارو گے کہ حضرت امام یہاں موجود ہے تو تمہارے دل کو شانتی ملے گی. جماعت خانے میں آنے سے واللہ ہم کو شانتی ملتی ہے. تو جماعت خانے کے اندر ہم جب آتے ہیں ہم لوگ سیدھا، جیسا عرض میں نے آپ کو کی کہ دو پانچ دس منٹ پہلے آؤ مکھی کے پاس، کمڑیا کے پاس، بائیاں مکھیانی کمڑیانی پاٹ کے اوپر آ کے ہم جو کچھ بھی ہماری توفیق ہوئے، لازم نہیں ہے کہ پیسہ دینا ہی چاہیے، لیکن ہم امام کے حضور میں جاتے ہیں نظرانہ رکھتے ہیں. مسلمانوں کو اللہ نے فرمان کیا، اے مسلمانوں جن جب بھی نبی کے پاس جاؤ تو تم کچھ نظرانہ رکھو، یہ ایک قسم کی سیکریفائس ہے ہم کو عادت ڈالنے کے لیے. چھوٹے بچے ہوتے ہیں، برس ڈیڑھ برس دو برس کا بچہ جب ماں کے ساتھ جماعت خانے میں آتا ہے تو روز جب دعا کراتی ہے ماں، اس کے بھی ہاتھ مکھیانی کمڑیانی کے ہاتھ میں دیتی ہے. بچہ جب آٹھ دس دن ایسا ہوتا ہے نا تو پھر خود ماں کو کہتا ہے پیسے لاؤ میں دعا کراؤں. ہم کو چھوٹی عمر میں یہ سکھایا گیا. میں یہاں یہ بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارا مذہب ہے اسماعیلی مذہب دنیا کے اندر جتنے بھی مذہب ہیں ان سے جدا ہے. اس لیے اسماعیلی مذہب کو اسٹڈی کرنا ہے تو پیورلی اسماعیلی نظر سے اسٹڈی کیا جائے، دوسرے مذہبوں سے اس کو کمپیئر کرنا تو بھلے کرو لیکن دوسرے مذہبوں کی بہت سی چیزیں ہمارے مذہب میں نہیں اور ہمارے مذہب کی بہت سی چیزیں دوسرے مذہب میں نہیں. ہمارا جو مذہب ہے اس کی ایک فنڈامنٹل پرنسپل کی بات یہ سمجھ لینی چاہیے کہ ہم حضرت امام کی بیعت کرتے ہیں. بیعت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میرا تن یعنی میری باڈی فزیکل سائڈ، میرا من میرا جو مائنڈ ہے مینٹل سائڈ، اور میرا جو دھن ہے میری پراپرٹی وٹ ایور، کپڑے کے ساتھ ایون مائی سوٹ اینی تھنگ وچ آئی پزیس، وہ سب کچھ میں حضرت امام کے پاؤں میں رکھ دیتا ہوں. میرا کچھ نہیں، خود میری باڈی بھی میری نہیں. یہ فیکٹر بہت سمجھنا چاہیے نہیں تو اسماعیلی مذہب کبھی سمجھ نہیں آئے گا. حضرت امام کی بیعت جب ہم کرتے ہیں تو تن من دھن سب ہم اس کو سونپ دیتے ہیں، ہم سبمٹ کرتے ہیں، کمپلیٹ سبمیشن انکلوڈنگ اور باڈی. اگر حضرت امام چاہے تو ہم کو ایسی جگہ بھیج دے دے کہ جہاں ہماری موت بھی ہو جائے. یہ کمپلیٹ سبمیشن جب تلک نہیں ہوئے گی تب تک سمجھ نہیں آتی. ابھی جماعت خانے آنے سے پہلے گھر پہ بیٹھے تھے تو ہرے کرشن ہرے راما کا پروگرام ذرا سا ٹی وی کے اوپر آیا، میرا دھیان نہیں تھا لیکن پریسیڈنٹ امیر بھائی نے میرا دھیان کھینچا. ہرے راما ہرے کرشن، ایسے بہت سے گروپ امریکہ کے اندر ہیں. ان گروپس کے اندر
जो यहाँ के लोग भी जाते हैं तो वो गुरु की जब तक आज्ञा नहीं माने, फरमान नहीं माने, तब तक वो ग्रुप में आ नहीं सकते। उनका पहली शर्त, पहले कंडीशन, पहला स्टेप ये होता है कि वो इस बात के लिए प्रॉमिस करते हैं कि गुरु के सब हुक्म माने जाएंगे। मजहब के अंदर इसके बगैर कोई रास्ता ही नहीं। और स्पेशली जो मिस्टिसिज्म है, मिस्टिक ग्रुप्स हैं, सूफी मजहब के लोग हैं, उसके अंदर तो मुर्शिद को जब तक सब नहीं सौंप दोगे तब तक वो मजहब में आ ही नहीं सकता। इस्लामी मजहब की एक प्रिंसिपल की चीज है, तन मन धन गुरु ने अर्पण कीजिए। तो जब हम इमाम के सामने अपनी बॉडी भी, अपनी प्रॉपर्टी भी, अपने माइंड भी, यानी हजर इमाम मुझे कुछ हुक्म करे और मेरे माइंड में उसकी समझ नहीं आवे, तो मजहब में मैंने जो बयत ली है उसके हिसाब से मैं हजर इमाम के फरमान को कबूल करूंगा, भले मुझे समझ में नहीं आया। समझ में आवे के नहीं आवे, मगर उसका फरमान माना जाओ। अगर हम ऐसा नहीं करते, अगर हम हजर इमाम के फरमान के सामने समझ में नहीं आया और हमने आर्ग्यूमेंट शुरू कर दिए, तो मजहब टूट जाता है, बयत ब्रेक हो जाती है, वो एक किस्म का आमना सामना हो जाता है। इमाम के सामने आर्ग्यूमेंट नहीं होते। हाँ, इमाम कभी तुमसे पूछे कि ये काम किया जावे तो तुम क्या बोलते हो, तो उस वक्त प्लेनली, ऑनेस्टली अपना ओपिनियन जाहिर करो, वगरना मजहब की स्पिरिचुअल मैटर्स में पर्टिकुलरली इमाम जो हुक्म करे उसको मानना ही चाहिए। ये चीज जब समझ में आ गई तो हमारे खीसे में जो डॉलर्स है ना, वो हमारे नहीं है। अभी आपने तन मन धन हजर इमाम को दे दिया तो खीसे के अंदर डॉलर्स वो भी अपने नहीं, और बैंक में जो पड़े हुए हैं वो भी अपने नहीं। आप ऐसा मत समझना, खास करके जो यंग माइंड है उसके दिमाग में ये चीज नहीं आनी चाहिए कि अवर रिलीजन और अवर फेथ इज बेस्ड ऑन मनी अलोन। मनी इज नॉट द क्राइटेरिया, इट इज द सेंस ऑफ सेक्रीफाइस, नॉट मनी। आज की दुनिया के अंदर सबसे पावरफुल चीज क्या है? मनी, पैसा। बाप बेटे में दुश्मनी हो जाती है पैसे से। और ये वेस्टर्न साइड जो है दुनिया की, जो वेस्टर्न हेमिस्फीयर है जिसको दी वेस्ट कहते हैं, यूरोप, अमेरिका, कनाडा वगैरह, इसके अंदर तो आदमी इतना सेल्फिश हो गया है, इतना सेल्फिश हो गया है कि जो कुछ भी है उसका एम अंजाम एक ही चीज है, मेरा क्या। ये बड़े बड़े बिजनेस, ये बड़ी बड़ी एडवर्टाइजमेंट्स, जो कुछ भी हो रहा है उसका मेन अंजाम एक ही है, मेरा क्या। सेल्फिशनेस बढ़ गई, सेंस ऑफ सेक्रीफाइस न रही। हमारे मजहब के अंदर वो चीज रही है। इसके लिए बार बार हजर इमाम हमको कनाडा में, यूरोप में, अभी साहब लंदन में आए तो 7 दिन तक माँ बाप 7 दिन ये फरमान जरूर किया कि तुम अपनी ट्रेडिशन को संभाल के रखो, अपनी ट्रेडिशन भूल मत जाना। और एक दिन तो ईस्टर्न ट्रेडिशन का नाम दिया कि तुम्हारी ईस्टर्न ट्रेडिशंस जो हैं उसको भूलना नहीं, अपनी ट्रेडिशन रखो। और वो ट्रेडिशन के अंदर एक तो हमारा मजहब है, दूसरा हमारी जो वे ऑफ लाइफ है वो भी हमारी ट्रेडिशंस में आती है, पर्टिकुलरली हमारी जबान। मुख्य गुलाम सिंह भाई नामदानी बैठे हैं, कल मैं इनके साथ घूमने गया तो 3-4 फैमिलीज चाइनीज की निकली और सब आपस में चाइनीज बात करते थे। तो मुखी साहब ने मेरा ध्यान खींचा, देखो इधर यहाँ आए हैं। मैंने ऐसा बहुत देखा है, अमेरिका में 80 बरस से 100 बरस से चाइनीज रहते हैं, इधर चाइनीज 80-100 बरस हुए, उन्होंने कभी ना अपने नाम बदलाए ना अपनी भाषा छोड़ी। चाइनीज घर में चाइनीज बोलेंगे, आपस में भी चाइनीज बोलेंगे, इंग्लिश जानते हैं, बड़े बड़े प्रोफेसर हैं, एजुकेटेड हैं, साइंटिस्ट हैं उनमें। इधर और भी दूसरे ग्रुप हैं, मगर हर ग्रुप ने अपनी जबान को संभाल के रखा है। घर में गुजराती या कच्छी बोलो, अपने बच्चों को कच्छी गुजराती सिखाओ,
حضر امام نے ابھی پوائنٹ کر کے گئے برس کینیڈا کے اندر فرمایا کہ یہ ایسا ملک ہے کہ ادھر کوئی تمہارے اوپر انگلی نہیں اٹھائے گا کہ تم اپنی پرنالیکا کو اپنی ٹریڈیشنز کو کیوں فالو کرتے ہو. فالو یور ٹریڈیشنز. اور ٹریڈیشنز کو فالو کرنے میں ہماری جو بھاشا ہے وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. ہمیں جنان سمجھ میں نہیں آئیں گے, واضح سمجھ نہیں آئیں گی. انگلش کے اندر کتنا ٹرانسلیشن کرو گے, 200 برس بھی لگ جائیں گے تو بھی ٹرانسلیشن نہیں ہو سکے گا, پھر وہ سنس نہیں آئے گی. میروں کو گھنان بنانے میں 900 برس لگے. یہ جتنا بھی گھنانوں کا کلیکشن ہے, 73 بکس ہیں ہمارے مذہب کی جو ابھی ہاتھ میں آئی, بہت تو لوسٹ ہو گیا. لیکن یہ جو 73 ابھی ہمارے ہاتھ میں ہیں, جس کو لکھنے میں 900 برس پیروں کو لگے, اگر ہم ساری دنیا میں جتنے بھی اسکالرز ہیں ان کو بچھا دیں کہ ٹرانسلیشن کرو, تو میں کہتا ہوں 200 برس میں بھی پورا نہیں کر سکیں گے. اس کے لیے اپنی ٹریڈیشنز کو, اپنے مذہب کو سمجھنے کے لیے ہمارے لیے ہماری بھاشا کی بہت امپورٹنس ہے. گھروں کے اندر دیندارو گجراتی یا کچھی ضرور رکھو. تو میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ ہمارے جو مذہب ہے اس کی فاؤنڈیشن پیسے کے اوپر نہیں, اس کی فاؤنڈیشن سیکریفائس کے اوپر ہے. ہم نے حضر امام کو سب کچھ دے دیا, جو کچھ ہے وہ امام کا ہے. اگر ہم کھیسے میں سے 2-3 ڈالر نکال کے دودھ اور پاؤں خرید کرتے ہیں تو وہ 2 ڈالر ہمارے نہیں, وہ حضر امام کے ہیں, اور اس کی رحمت سے ہم کو دودھ اور پاؤں کھانے پینے کے لیے دیا اس نے, تو ہم اس کا شکرانہ ادا کرتے ہیں. اس لحاظ سے جب انسان کو یہ سمجھ اور سینس آتی ہے کہ میں نے بیعت کی حضر امام کی, تن من دھن سب حضر امام کا ہے, تو وہ اس پیسے سے کہ جو حضر امام کا پیسہ ہے اس سے وہ سگریٹ کے ڈرگ یا شراب لے کے پیے گا؟ نہیں پیے گا, کبھی نہیں پیے گا. یہ ایک سینس آف سیکریفائس کے طور پہ, اور چھوٹی عمر میں بچوں کو سکھانے کے لیے ہم جب ادھر آتے ہیں, آج ہم نے کمانی کی, آج ہم نے روزی کمائی, آج ہم نے کام کیا 5-6 گھنٹے, تو 5-6 گھنٹے کے حساب سے ہمارے ضرور 20-25 ڈالرز ہوئے, تو اس کا ہم حساب کرتے ہیں. تو جماعت میں مکھی کا مڑیا جو حاضر امام کے ایجنٹ ہیں, وکیل ہیں, ان کے پاس آ کے سینٹ 2 سینٹ جو کچھ بھی ہم سے بن سکے حضر امام کی مہمانی اور دعا کے لیے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں. توبہ توبہ بندو گنہ گار گت بخش شاپیر بخش مکھی صاحب کہتے ہیں نیت مراد خانہ وطن. ہم نے امام کے پاس آ کے سر جھکایا اور اپنی کمانی میں سے سینٹ 2 سینٹ اس کی مہمانی یا دعا کے لیے رکھے کہ یا مولا تو نے میرے کو روزی رزق دی تیری رحمت, اب میں اپنے گناہ بھول چک کی معافی مانگتا ہوں. اور پھر ایسے آدمی ہیں, شاید ادھر نہیں ہوگے, پوسیبل نہیں ہے, لیکن انڈیا پاکستان یا افریقہ کی سائڈ میں ایسے لوگ ہیں کہ جو ہر روز دسوند لکھاتے ہیں, روز ان کی دکان کے اوپر جو کچھ بھی بکرا ہوا اس کا اندازہ کر کے اس میں سے 8-10 حصہ نکال کے روز سے مت خانے میں لے آتے ہیں. مگر وہ لوگ کے جن کو ویکلی یا منتھلی پگار ملتی ہے تو ٹیکس وغیرہ کاٹنے کے بعد ان کے ہاتھ میں جو نیٹ رقم آتی ہے اس میں سے وہ 10 فن نکال کے دیتے ہیں. میری اس بات کا خیال کرو کہ ہم نے حضر امام کو تن من دھن سب کچھ دے دیا, تو یہ روزی رزق لے آ کے حضر امام کے پاؤں میں رکھ دینی چاہیے, یہ سب اسی کا ہے. تو امام اس میں سے 8 ڈالر میں سے 1 ڈالر اٹھا کے لے کے باقی کہتا ہے یہ 7 ڈالر تم واپرو. یہ 7 ڈالر بھی اسی کے ہیں. آپ نے 8 ڈالر کی کمانی کی, اسماعیلی مذہب کی درشتی سے بولتا ہوں, پرسنل لائکنگ تو پھر انسان کی جیسے اس کی مرضی, مگر اسماعیلی فلسفی یہ ہے کہ ہم نے تن من دھن حضر امام کو دے دیا, کمپلیٹ سبمٹ کر دیا اپنے آپ کو, ہمارا جو کچھ بھی دنیا کے اندر ہے سب اس کا ہے, ہمارا نہیں. تو امام اس میں سے ہم 8 ڈالر کما کے لائے, اس کے سامنے رکھے, تو حضر امام رحمت کر کے صرف 1 ڈالر رکھ کے کہتا ہے 7 ڈالر تم واپرو. کوئی لڑکا ہوتا ہے, اس کو پال پوس کے ماں باپ بڑے کرتے ہیں, اور اسکول چھوڑ کے پہلی دفعہ نوکری کرتا ہے, اور جب اس کو فرسٹ پگار ملتی ہے نا, نیک بچے اچھے خاندان کے کٹمب کے بچے, وہ پگار لے کے سیدھا ماں کے پاس جاتا ہے, ماں
आज मेरे को पहली पगार मिली ये तेरे पास, तो माँ उसको दुआएं देती है। उसमें से एक दो डॉलर निकाल के, एक दो रुपया निकाल के बच्चे को बोलती है, अभी इसमें से तू 10 मन निकाल के देना। यही बात हमारी हजर इमाम के साथ है। तो जमात खाने के अंदर हम जो कुछ भी देते हैं वो हम अपनी सेंस ऑफ सेक्रीफाइस के कारण से देते हैं, और हम इस चीज को जीवता रखना चाहते हैं, एक्टिव रखना चाहते हैं, इसके लिए डेली देते हैं। इन्हीं चीजों में से निकल के ये पॉइंट आता है, हमने दुआ पढ़ी, दसवंदी, जमात खाने आए, क्या यहां मजहब खलास हो गया, पूरा हो गया? वैसे ड्यूटी हमारी पूरी हो गई, ये सच बात है। हमको इमाम की तरफ से ड्यूटी मिली, रोज जमात खाने आओ, 3 वक्त की दुआ पढ़ो, अपनी अच्छी नेक कमानी करके उसमें से 10 मन माले वाजिब दो, हमारी ड्यूटी पूरी हुई। लेकिन ऐसे लोग भी हैं जमात में कि जिनकी ड्यूटी पूरी हो जावे तो भी कहते हैं हम मौला के लिए और क्या करें। तो ये वॉलंटियर्स खड़े हैं, मुखी कावड़िया को आके कहते हैं हमको कोई जमात की सेवा दो। मुखी साहब बोले अच्छा जाओ तुम फगिया निकालो, यानी डस्टिंग करो, तुम जमात खाने के ठाम साफ करो। तो वॉलंटियर क्या है, अपनी मर्जी से खुद अपनी सर्विस को जो ऑफर करे उसको वॉलंटियर कहते हैं। ये इस्माइली मजहब की खूबी है। ये वॉलंटियर्स खड़े हैं, काउंसिल के ऑफिसर्स मेंबर्स वगैरह हैं, एसोसिएशन के मेंबर्स हैं, प्रेसिडेंट्स हैं, मुखी हैं, कमड़िया हैं, हमारी कौम के लीडर्स हैं, ये सब कोई पगार लेते हैं? कोई पगार नहीं लेता। अलबत्ता बाज ऐसे आदमी हैं हमारी कौम के अंदर कि जहां उनको फुल टाइम काम करना पड़ता है, अब वो फुल टाइम काम जो न करे और कमानी करने जावे तो यहां कोई नॉन इस्माइली को रखना पड़े, तो हम नॉन इस्माइली को तो नहीं रखते। मिसाल के तौर पे जमात भाई है, मिशनरी है, काउंसिल के अंदर क्लर्क्स वगैरह हैं, या ऐसी बात जगहों के ऊपर रिलीजन टीचर्स हैं, तो जो यहां नॉन इस्माइलीज नहीं रख सकते, और वो कभी कमानी करने जावे तो सर्विस नहीं हो सकती, इसके लिए हम उनको पगार देते हैं। मगर बाकी तो सारा स्ट्रक्चर हमारा वॉलंटरी सर्विस के ऊपर है ना। क्यों ऐसा काम करते हैं वॉलंटियर सर्विस? हाजर इमाम के साथ मोहब्बत है, हमको हाजर इमाम के साथ प्रेम है, हम अपनी लागनी अपना प्रेम जाहिर करने के लिए हम मौला के घर की सेवा करते हैं। अब ये वॉलंटियर्स बन गए, तो एक और दूसरा आदमी आया, मुखी साहब मुझे वॉलंटियर बनना है। अभी ऐसा मिसाल के तौर पे आपको इधर 10 वॉलंटियर की जरूरत है, उसकी जगह 30-40 हो जाए तो क्या होवे? टू मैनी है ना, तो जो टू मैनी लोग हो जावे, ज्यादा हैं, उनके लिए काम कुछ नहीं और उसको कुछ सेवा करनी है, वो क्या करेगा? वो कोई और तरीका ढूंढेगा जिसको इमाम के घर की सेवा करनी है, हाजिर इमाम के लिए कुछ ना कुछ करना है, तो वो क्या करेगा? वो कोई रास्ता निकालेगा। जिस वक्त मौलाना हसन अली शाह इंडिया के अंदर ईरान से आए, तो उसके पहले हमारे इमाम ईरान में रहते थे, इमाम हादी से लेके मौलाना इमाम शाह खलीलुल्लाह तलक ईरान में रहते थे। इंडिया के बहुत से लोग पांव से चल के मौला के घर जाते थे और मौला के घर पे जाके नौकरी करते थे, नौकरी यानी पगार नहीं देते थे, खाना पीना मिलता था तो मौला के घर के अंदर काम करते थे, मौला के खेत पर होते थे, खेतर पे काम करते थे, वॉलंटरी सेवा देते थे, कभी कभी घोड़ों की देखरेख रखते थे। इंडिया के बहुत से लोग जाते थे इमाम के पास। वहां जब इमाम इंडिया में आए तो इमाम के पास नौकर चाकर बहुत थे, 2000 आदमी हसन अली शाह माँ बाप के साथ इंडिया आया, तो बहुत से लोग जो उधर जाके इमाम के लश्कर में, आर्मी में, घर में, पैलेस में काम करते थे, अब इमाम इधर आए तो काम घट गया। तो जमात के लोगों ने कहा या मौला हम उधर जाते थे तो तेरे घर की कुछ ना कुछ सेवा करते थे, अभी हमको कुछ सेवा दो। तो मामा फरमाया मेरे नौकर चाकर इतने हैं तो मैं तुमको क्या सेवा दूं? तो लोगों ने, जमात वालों ने ये तरीका निकाला, खुदावन ये तुम्हारा कुक है उसकी पगार मैं दूं, या मौला ये घोड़ा का रखवाला, स्टेबल का जो
देख रेख रखने वाला है, तुम्हारा चौकीदार वगैरह है, घर के जो नौकर है, उसकी पगार या मौला मैं दूं, एक बरस की पगार मैं दूं, तो उसकी सेवा मैंने की वो सवाब मुझे मिले। इमाम ने फरमाया अच्छा, 100 बरस पहले 8 रुपए 10 रुपए महीना पगार होता था, बरस के 100 रुपए नक्की किए, तो कोई आदमी ने 100 रुपए दिए तो एक बरस हजरत इमाम के घर की सेवा की। किसी ने कहा कि 500 लेता हूँ और उसने 5 साल की सेवा की। इस तरह हमारे अंदर ये सिलसिला चालू आज से नहीं, बहुत पहले से है कि हमने पर्सनल सेवा करी, मगर अभी पर्सनल सेवा करने वाले बहुत हो गए, तो हम सुबह से शाम तक मेहनत करके पैसा कमाते हैं, उसमें से हाजिर इमाम के घर के नौकर की पगार हम देते हैं, तो हम उसकी सेवा मिली। इस तरह ये 5 बार सालिया लाइफ डेडिकेशन हुई। अब समझे इस चीज को, इमाम के घर के नौकरों की हम पगार देने, इसलिए ये कोई मजहब का प्रिंसिपल नहीं, इसमें कोई सेग्रीगेशन नहीं, इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, ये तो आपकी मर्जी के ऊपर है। आपका मन चाहता है हजर इमाम के घर की कोई सेवा करे तो करो, नहीं मन चाहता तो कोई गुनाह नहीं। जो आदमी 5 बार साल में नहीं, लाइफ में नहीं, उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं। इवन 5 बार साल की बात छोड़ दो, बैतुल ख्याल में आना भी कोई फर्ज नहीं। अगर इबादत करने का मन होता है, अगर रूहानियत को ऊपर उठाने का, डेवलप करने का मन होता है, तो बैतुल ख्याल में आओ, वगरना कोई जरूरत नहीं, कोई फर्ज नहीं। हाँ, जमात खाने रोज आओ, दुआ रोज पढ़ो, दसवन बराबर दो, अच्छे काम करो, बस हमारा इस्माइली मजहब की जो ड्यूटी है वो फर्ज पूरा हो जाता है। अब कभी आपका मन चाहे कि मुझे हाजिर इमाम को एक टाई देनी है, तो 20-25 डॉलर की टाई खरीद के आप हाजिर इमाम को दो, तो दूसरा आदमी 20-25 डॉलर नहीं खर्च सकता, तो वो उसको बोले मैं 10-15 डॉलर की के 20 डॉलर की टाई साहब को नहीं दे सकता, तू काहे तो देता है, मना कर सके? इज इट पॉसिबल? एक आदमी चाहता है कि मौलाना हजर इमाम को एक डायमंड की रिंग प्रेजेंट करे। अभी डायमंड रिंग जो है वो 1,500, 2,000, 4,000, 5,000, 10,000 डॉलर की भी हो सकती है, 50,000 डॉलर की भी हो सकती है। अगर किसी आदमी ने 1,000 डॉलर की एक डायमंड रिंग लेके हजर इमाम को प्रेजेंट की, तो उसने कौन सा गुनाह किया? पैसे उसके हैं, इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन है? कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, उसकी मर्जी आई, मन आया, हजर इमाम को देना, नहीं देने वाले के ऊपर कोई गुनाह नहीं। 5 बार सेवा का हमको लाभ मिले, सवाब मिले, बस नथिंग एल्स। इसमें कोई सेग्रीगेशन नहीं, इसमें कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, कुछ नहीं। हाजिर इमाम की रहमत तो देखो, 100 बरस पहले महीने के 8-10 रुपए पगार थी। मौलाना हाजिर इमाम का एक पायलट है साहब के पास, 2 प्लेन है, जो बड़ा प्लेन है एग्जीक्यूटिव जेट है वो, आपको मालूम है कि साहब उसको कितनी पगार देते हैं? बरस के 12 महीने के माँ बाप उसको 50,000 डॉलर देता है, $50,000। 20,000 के 21,000 पाउंड होता है उसका। अभी हजर इमाम के पायलट की हमको सेवा करनी है और 5 बरस सेवा करनी है, तो बोलो 50,000 डॉलर एक बरस के, 5 बरस के कितने? $250,000। 5 साल में आज के स्टैंडर्ड के ऊपर अगर आज 5 साल का मेंबर बनना हो तो $250,000 चाहिए। लेकिन यहाँ कितने होते हैं? 5 साल का क्या लेते हैं यहाँ? कितने डॉलर होते हैं उसी से 5 साल के? $72। बोलो 72 के 75 डॉलर के सामने $250,000 आज होने चाहिए। इसमें पैसे की बात नहीं है, इसमें तो एक बहाना है हाजिर इमाम की रहमत का लेने का। ये हमारी टोलियां मंडलियां
इस प्रेम और सेल्फ ऑफरिंग के ऊपर, वॉलंटरी सर्विस के ऊपर निभी हुई है। इसमें सेंस ऑफ सेक्रीफाइस है, मैंने जैसे आपको कहा, ये है हमारे मजहब की चीजें। आज वक्त हुआ है, कल इंशाल्लाह नांदी थार सुफरा हमारे अंदर सतारा वगैरह ये सब चीजें कल मैं इंशाल्लाह पूरी करूंगा। मौला आपका नेक उम्मीद पूरी करे, ईमान की सलामती देवे, हकीकती समझ देवे, दिन दुनिया में सुखी आबाद करे, दसवें सुकृत में पूरा रखे, हर बदी बुराई से बचावे, नाफरमानी से बचावे, मौला अपनी छत्र छाया में रखे, कुटुम्ब कबीले जुमले जमात में मौला सुख शांति देवे और जहर बातुन दीदार नसीब करे। जय जिंदा।